हवाना क्यूबा का एक आदमी हिचकी लेते लेते मर गया। क्या आप लोगों ने ऐसे किस्सों के बारे में सुना है जहां पर एक आदमी हिचकी लेते लेते मर जाता है? अगर नहीं सुना तो इस वीडियो को कंप्लीट देखो, आपको बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग किस्सों के बारे में पता चल सकता है। तो आज के इस हमारे वीडियो हिचकी के बारे में होने वाली है और इसके खराब कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में होने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि एक आदमी को 30 दिनों तक कंटिन्यू हिचकी आ सकती है। मतलब आप 30 दिनों तक कंटिन्यू हिचकाते रह सकते हो। ये फैक्ट है और ये एक लोगों के साथ नहीं हुआ है, ये बहुत सारे लोगों के साथ हो चुका है। एक आदमी जो हिचकियों से बहुत ही ज़्यादा परेशान था, उसने अपने आप को गोली मारकर सुसाइड कर लिया। ये एक सच्ची घटना है जिसको सुनकर आप भी दंग रह सकते हो। एक दिन एक आदमी को बहुत ही ज़्यादा जोर से हिचकी आना स्टार्ट हो गया था। वो आदमी 50 साल का था और उसके साथ उसकी बीवी भी रह रही होती थी। आदमी और उसके बीवी ने उसके हिचकी को नोटिस नहीं किया और ऐसे घरेलू नुस्खे अपनाकर हिचकी चला जाएगा कहकर उसे छोड़ दिया। वो हिचकी रुक गया, पर एक हफ्ते बाद वो हिचकी फिर से आना स्टार्ट हो गया और इस तरह से वो हिचकी आ गया कि वो रुकने का नाम बिल्कुल ही नहीं ले रहा था। वो आदमी और उसके बीवी हिचकियों से परेशान होकर डॉक्टर के पास चले गए, पर डॉक्टर के भी इसके पास कोई उपाय नहीं था। वो 1 मिनट में 30 बार हिचकाता था, 30 हिचकी पर मिनट वो लेता था और ऐसे डेडली केस था वो कि डॉक्टरों ने भी उसे ऐसे रेयर केस बताया और उस डॉक्टरों के पास भी उसके कोई सॉल्यूशंस नहीं था। वो दिन में लगातार हिचकी करता रहता था, जिससे उसको खाने में, नहाने में, धोने में और बहुत ही ज़्यादा कामों में परेशानी होता था। और वो बहुत ही इतना ज़्यादा परेशान हो गया था, उसका हिचकी लगभग बहुत दिनों तक नहीं रुक रहा था। आज हो गया, कल हो गया, परसों हो गया, हिचकी रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। वो इतना ज़्यादा परेशान था कि एक दिन उसने एक गन लिया और अपने छाती पर 2 गोली मार के अपने आप को ही मार डाला। वो आदमी की बीवी कहती थी कि उसके पास और कोई ऑप्शंस नहीं था। वो इतना ज़्यादा डिप्रेस और इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होता था कि वो वाइफ भी उसके कंडीशन को देखकर दंग रह जाती थी और वाइफ भी उसे कुछ नहीं कर सकती थी, उसे मोटिवेट तक नहीं कर सकती थी। इतना ज़्यादा वो डिप्रेस्ड हो गया था। आप लोगों को भी हिचकी आती रहती होगी, पर हिचकी कभी कभी बहुत ही ड्रास्टिक हो जाती है और अनकंट्रोलेबल हो जाती है, यहाँ तक हो जाती है कि आपकी जान पर भी बन सकती है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही था। लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन जानना है तो बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारा वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे।